I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जयदीप और आप सभी का वेलकम है विकास सोरेन ऑफिशियल में। तो आज मैं स्टेशन आया हुआ था टिकट बुकिंग के लिए। तो टिकट बुकिंग तो फाइनली मेरा हो गया और साथ में ही मेरी मुलाकात हुई मेरे स्कूलमेट विकास सोरेन, जो कि उसका यूट्यूब चैनल है, वो ब्लॉगिंग करते हैं। तो विकास सोरेन कुछ रांची जंक्शन का कुछ नज़ारा दिखाएंगे, तो चलिए देखते हैं रांची जंक्शन का कुछ नज़ारा। चलिए दोस्तों, अब रांची रेलवे स्टेशन के बाहर का नज़ारा देखते हैं। बाहर से रांची रेलवे स्टेशन किस तरह दिखता है। Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise and hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'm a ride or die, my dreams on tap. I'm a fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back. आप लोग अपने आंखों से भी देख सकते हैं रेलवे स्टेशन को, कितना सुंदर लग रहा है। चलिए तब अब जाते हैं टिकट काउंटर की ओर। Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. अभी प्लेटफॉर्म टिकट लेना पड़ेगा दोस्तों। आज टिकट काउंटर में लगकर नहीं बल्कि ATM मशीन से टिकट लेने वाले हैं, क्योंकि काउंटर में लाइन लगना पड़ता है जिससे देरी हो जाती है। अभी हम लोग प्लेटफॉर्म टिकट के लिए टिकट काउंटर पहुँचे हैं। तो यहाँ हम लोग ATM मशीन का यूज़ करेंगे प्लेटफॉर्म टिकट के लिए। तो चलिए दिखाते हैं इसका यूज़ कैसे होता है। मैंने इसमें अपना ATM कार्ड डाला। आप लोग देख सकते हैं मैं किस तरह ATM मशीन से टिकट ले रहा हूँ। तो फाइनली प्लेटफॉर्म टिकट मिल गया है दोस्तों। टिकट मिल चुका है, 2 आदमी का 20 रुपया प्लेटफॉर्म टिकट। चलिए आप रेलवे स्टेशन की ओर जाते हैं। रेलवे स्टेशन को बाहर से देखिए किस तरह दिख रहा है। वाकई बहुत सुंदर ही दिख रहा होगा आप लोग को। दोस्तों एक बात बताना चाहता हूँ, कोई भी सरकारी जगह में कैमरा का अलाउ नहीं होता है। हमेशा यही बात का डर रहता है कोई ऑफिसर टोक ना दे, और वाकई ये रेलवे स्टेशन में भी RPF ने टोक ही दिया था। आप लोग यहाँ देख सकते हैं गेट के पास ही यहाँ पर गमछा सब 100 रुपये में मिल रहा था। आप लोग को और भी नज़ारा दिखाते हैं, लेकिन RPF ने टोक दिया। पब्लिक प्लेस में कैमरा नहीं चलाना है, इसलिए आगे का वीडियो किसी तरह आप लोग को दिखा पा रहे हैं। छोटा छोटा वीडियो देख सकते हैं। रांची रेलवे स्टेशन में 5 गो प्लेटफॉर्म है। Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. ट्रेन आने पर रेलवे स्टेशन ज़्यादा ही भीड़ हो जाती है। आप लोग उसका एक नज़ारा देख सकते हैं। चलिए चलते अब प्लेटफॉर्म की ओर। ये जो भीड़ आप लोग देख रहे हैं, ये भीड़ दुमका रांची ट्रेन का है। आप लोग यहाँ दोनों प्लेटफॉर्म पर ट्रेन देख रहे हैं। एक तरफ ट्रेन निकल रहा है और एक तरफ ट्रेन खड़ी है।
जो ट्रेन खड़ी है वह अभी अभी दुमका तरफ से आई है और जो ट्रेन निकल रही है वो दुमका की ओर जा रही है। आप लोग देख सकते हैं कितना धूप में वीडियो बनाने चले गए थे रेलवे स्टेशन। Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. Time stands strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time stands strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. दोस्तों स्टेशन में लिफ्ट भी लगा हुआ है, पीछे देख सकते हैं आप लोग। Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise and hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.